ये दोस्तों डिम्पी पुंटू का खाना तैयार कर रहे हैं। ये डिम्पी खड़ी है, पुंटू दूर चली गई, अभी आएगी वो। एक बार आके चली गई। ये हमारी डिम्पी, और डिम्पी को दिया जाएगा चिकन का पीस। ये खाओ, चलिए आजा ले। और डिम्पी ने आज अब आई भाग के, देखो अब उसको पता लगा कि जल्दी आओ, जल्दी जल्दी जल्दी। ये डिम्पी ने खा लिया, देखो उसके लिए रख दिया है पीस। अभी आएगी, देखो अभी आ रही है वो। जल्दी आओ, ये लो, जल्दी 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 आ। ये आगे देखो, ये डिम्पी खा रही है, ये आगे।